हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द अनदर न्यू व्लॉग। ये चेक करें गाइस, आज जो है वाइट डेड तावा बनाएंगे, उसके ऊपर जो है इस कलर का डिज़ाइन करेंगे। देख सकते हो, रेड कलर हो गया, ब्लैक कलर हो गया और ऊपर से ब्लू कलर। यार बहुत ही धमाकेदार आज होने जा रहा है। बहुत ही स्पेशल डिज़ाइन करेंगे और उसके कटिंग्स हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह कटिंग होंगी। तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, स्टेप बाय स्टेप आपने देखना है, कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना है। बहुत मज़ा आने वाला है, सीखने को कुछ मिलेगा। तो ये चेक करें, अभी जो है ये फरमे की कटिंग हो रही है। बस व्लॉग को एंजॉय करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। बहुत मज़ा आने वाला है आज के मेकिंग में।